आप में हिम्मत है तो बताओ, इसे फोड़ने के बाद लड़का निकलेगा या लड़की? जिनको लगता है कि इसके अंदर लड़की है वो लाइक करे, और जिनको लगता है कि इसके अंदर लड़का है वो सब्सक्राइब करे। चलो फोड़ कर देखते हैं कि किसका जवाब सही है, लेकिन उससे पहले बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा तुम्हें। इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा, और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती माँ लिख देना। दोस्तों ये तो लड़की थी, जिसका जवाब सही था वो कमेंट कीजिए।